हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आज मैं लाया हूँ आपके बच्चों के लिए एलेक्स जूनियर सिरप, ग्लेममार कंपनी का। बात करें एलेक्स जूनियर सिरप के बेनिफिट की तो 2 साल से 7 साल तक के बच्चों को खांसी जुकाम नजले में फायदा करती है एलेक्स जूनियर सिरप। इसमें आपका डेक्सोमेथाफोन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफिनामाइन है, जो बच्चों को सूखी खांसी, धसके वाली खांसी या बलगम वाली खांसी में फायदा करती है। और जुकाम हो, बहने वाला हो, सूखा जुकाम जैसी दिक्कतों में फायदा करता है एलेक्स जूनियर सिरप। बात करें इसकी कॉस्ट की, 114 रुपए इसकी एमआरपी, और ये 60 ml की सभी मेडिकल स्टोर मिल जाएगी। थैंक यू सो मच। और हाँ, ये डॉक्टर की सलाह से जरूर लें। थैंक यू।